एक्शन। राजस्थान की ये भूमि वतन की मर्यादा रखने वाली भूमि है, लेकिन कांग्रेस की आदत झूठ बोलकर भूल जाने की है। राजस्थान के किसानों को तो अच्छे से याद है, कांग्रेस ने 5 साल पहले जो वचन दिया था कभी पूरा नहीं किया। ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। और दोस्तों, साहब जी जो बोल रहे हैं, इनके वादों का क्या हुआ है? ये तो वादा भूल जाते हैं ऐसे जैसे लोग उधार लेकर भूल जाते हैं पैसे। देने जा रहे थे हर एक परिवार नौकरी, नहीं होगा कोई बेरोजगार और फैल गई भुखमरी। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। रोजगार की जगह दे दिया 5 किलो राशन, हर बार सुन लो साहब जी का जुमलों वाला भाषण। और किसान का काम है सांड भगाना, किसान परेशान है और आपका क्या, आपको वादों से है पेट भरना। किसानों की आय दोगुनी करते करते महंगी खाद और बीज सांड सब कहीं फैला दिया। डॉलर और पैसों को बराबर करते करते डीजल और पेट्रोल को बराबर कर दिया। और बेरोजगारों को रोजगार देते देते 5 किलो राशन फ्री कर दिया। यही सब बताकर मोदी जी जनता को अपना बना लेते हैं और सरकार में आने के बाद एसी वाले कमरे में चादर तान के सोते हैं और सबको बताते हैं 18-18 घंटे काम करते हैं। अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। मैं लाई हूँ, 10 रुपए में पहले 65 ग्राम नमकीन बिकता था, ये पैकेट है आप लोग के सामने। अब 10 रुपए में 32 ग्राम नमकीन बिक रहा है, मतलब आधा कर दिया, 33 ग्राम इस नमकीन के पैकेट को कम कर दिया क्या? तो दोस्तों, मैडम की कैपेसिटी ज्यादा बढ़ गई है इसलिए चखना कम पड़ता है, तो महंगाई का रोना रो रही हैं। और अब ये लोग मोहब्बत की जगह नमकीन की दुकान खोलेंगे और बीजेपी वाले महंगाई पर कभी नहीं बोलेंगे। नमकीन, मूंगफली और मटर सब कर लिया है इकट्ठा और आएगी बोतल, अभी लगाएंगे 2-2 पैक बैठ कर इकट्ठा। मोदी जी बड़े बेरहम हैं, कांग्रेस प्रवक्ता को चखने का पोल खुलवा दिया। लगता है इन लोगों को अब बियर की जगह गांजा लेना पड़ेगा। और कुछ लोग यह भी कह रहे हैं, मोहब्बत की दुकान अब नमकीन की दुकान के नाम से जानी जाएगी। कंट्रोल कंट्रोल उदय। दारू की कितना दाम बढ़ गया इसके बारे में किसी को चिंता नहीं है, और पगार किसका कितना बढ़ गया कोई नहीं बताएगा, इसकी भी चिंता नहीं है। महंगाई बेरोजगारी से जनता परेशान है और ये नमकीन मूंगफली से परेशान है। यही सब करके चलता है इनका गुजारा, नहीं तो बाजारों में बेच रही होती गुब्बारा।